उत्तराखंड के कई क्षेत्रों में 36 घंटे से लगातार बारिश हो रही है। देहरादून में भारी बारिश का कहर देखने को मिला। राजधानी में स्मार्ट सिटी के काम के चलते लोगों को दिक्कतें हो रही हैं। राजधानी में कई सालों से स्मार्ट सिटी का काम चल रहा है। हर साल मौसम आते ही लोगों के लिए परेशानी बन जाता है। विधायक खजान दास ने बताया कि स्मार्ट सिटी के काम की स्पीड कम होने के कारण लोगों को परेशानी हो रही है।